नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनोज कुमार गुप्ता। आप देख रहे हैं घूमो दुनिया ब्लॉग्स। मैंने एक टीवी लिया था, मार्क्यू टीवी है, मार्क्यू लिखा हुआ है, मार्क्यू 4K फुल अल्ट्रा HD 43 इंच। इसमें मुझे प्रॉब्लम इशू हुई है, और ये इशू हुआ है कहाँ से? ये हुआ है साउंड प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग। क्योंकि साउंड वैसे तो अच्छी है, लेकिन जब हम चैनल चेंज करते हैं, मेरे पास डिश टीवी का बॉक्स है, सेट टॉप बॉक्स डिश, लेकिन जब इसके चैनल चेंज करते हैं तो बहुत बेकार सी आवाज़ आती है, पी आवाज़ आती है। और ये कब होता है? जब HD चैनल से SD में ट्रांसफ़र करते हैं, और जब SD से HD में करते हैं तो कट सी आवाज़ आती है। अब ये नई आवाज़ की होती है इशू, और ये कुछ दिनों में ही शुरू हुआ जब मैंने HD पैक एक्टिवेट करवाया। तो मैं पूछना चाहूँगा, क्या ये प्रॉब्लम किसी और के टीवी में भी हो रही है? अगर हो रही है तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताएं। और ये 10 तारीख को मैंने ऑर्डर किया था, 13 तारीख को मेरे पास आया था, और 16 तारीख को इंस्टॉल हुआ। 2 दिन मैंने ऐसे चलाया, उसके बाद मैंने वो पैक एक्टिवेट करा लिया, HD पैक। और HD पैक एक्टिवेट कराने के बाद से ही ऐसा लगा कि जब चैनल चेंज करते कट सी आवाज़ आती है। 1-2 दिन मैंने ऐसे देखा, लेकिन कल जो 19 तारीख थी, 19 तारीख को मैंने कंप्लेंट रेज की कि इस तरह इशू आ रहा है। तो फ्लिपकार्ट वालों ने कहा आप चाहें तो इसे रिटर्न कर सकते हैं। रिटर्न करने के लिए मैंने प्रोसेस आगे बढ़ा दिया, और वहाँ से टेक्नीशियन जो आया वो कहता है मुझसे कि टीवी में कोई दिक्कत नहीं है, आपके सेट टॉप बॉक्स में दिक्कत है, और जो कि डिश टीवी का था। तो मैंने उसे बताया कि भाई मैंने जनवरी में चेंज कराया है, SD बॉक्स से HD बॉक्स में कन्वर्ट कराया है। तो तब से मेरी सैमसंग की टीवी थी, LED टीवी, वहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही थी। लेकिन जब से ये लिया है टीवी मार्क्यू का, और HD पैक एक्टिवेट कराने के बाद ये प्रॉब्लम आ रही है, इशू हो रहा है। तो आज मैंने उसे भी कॉल किया, डिश टीवी के सर्विस सेंटर, मतलब कल ही कॉल किया था, आज वो बंदा आया वहाँ से। तो उसने मुझे सेट टॉप बॉक्स को चेंज भी कर दिया, HDMI केबल भी चेंज करके देखी थी, बॉक्स भी चेंज कर दिया, तब भी वो प्रॉब्लम बनी हुई है। तो मैं आपको लाइव डेमो दिखाता हूँ उस चीज़ में क्या प्रॉब्लम है। पहले ऐसी साउंड सुना देता हूँ कि इस तरह से साउंड से कोई दिक्कत नहीं, साउंड अच्छी है गाने आने में, लेकिन जब चैनल चेंज करते हैं तब ज़्यादा होता है। देखो, ज़्यादा नहीं चला सकता, कॉपीराइट का इशू हो जाएगा। तो मैं वापस चलता हूँ उसी पे टीवी मोड में, यहाँ से टीवी मोड हो जाएगा। ठीक है, तो अब आगे बढ़ते हैं। कहाँ से साउंड बंद है? देखो, अगर मैं पीछे जाता हूँ HD से, ये पी सुन रहे हो? ऐसी आवाज़ आती है, मतलब कौन सुन सकता है ऐसे? डिश टीवी का डिश HD नेक्स्ट है, और इस तरह की आवाज़ दे रहा है। बॉक्स चेंज हो चुका है, और जब मैं इसे HD में आऊँगा तो कट सी आवाज़ सुनी होगी आपने। वो क्या है? इस तरह की आवाज़ आ रही, क्या किया? देखो, आवाज़ सुन रहे हो ना? कट कट देखो, कट आई है। HD में, HD से SD में जाएंगे तो पी। तो ये प्रॉब्लम है, ये कौन सेंड कर लेगा? समझ नहीं आता क्या किया जाए इसका। तो ये सब चीज़ें हैं, इसके बारे में क्या बताया जाए। तो मैं ये प्रॉब्लम शेयर कर रहा हूँ, तो इस वीडियो ज़्यादा ज़्यादा शेयर करना जिनके पास मार्क्यू का 4K 43 इंच अल्ट्रा HD टीवी है। तो आप बताएं कि किस किस को ऐसी प्रॉब्लम फेस हुई है। डिश टीवी के अंदर ही ऐसी प्रॉब्लम है, कोई टाटा स्काई यूज़ कर रहा है तो उससे ऐसी प्रॉब्लम यूज़ होती है या नहीं होती, या फिर कोई एयरटेल का डिश टीवी यूज़ कर रहा है, या फिर वीडियो कॉल का कर रहा है। तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं। ये प्रॉब्लम फेस हुई तो मैंने इसे रिटर्न रिक्वेस्ट डाल दी है। अब अप्रूव, आधा काम हो चुका है अप्रूव होने का। वो जिस टेक्नीशियन से बात हुई थी जो मार्क्यू टीवी तरफ से आया था, तो उसने कहा कि थोड़ा काम बचा है, अप्रूव होने के बाद आपका टीवी चेंज होने वाले प्रोसेस में डाल देंगे, जिससे नया टीवी आ जाएगा, पुराना ले जाएंगे ये लोग।
जैसे ही नया टीवी आएगा तो देखते हैं उसकी वीडियो बनाएंगे। तो दोस्तों वैसे इसे कहेंगे नहीं कि मैंने गलती कर दी टीवी लेकर, लेकिन ये प्रॉब्लम इग्नोर नहीं की जा सकती। पिक्चर क्वालिटी बहुत बढ़िया है, नो डाउट। मैं इसके पीछे मैं अभी नहीं बोलूँगा कि मैं हाँ कि वो पिक्चर क्वालिटी के चक्कर में कर रहा हूँ। ये साउंड क्वालिटी जो है वो भी अच्छी है, लेकिन ये पी वाली आवाज़ मुझे सही नहीं लग रही। बाकी तो सब कुछ सही चल ही रहा है। यूट्यूब में कोई वीडियो प्ले करता हूँ आपके लिए, बस वही है कॉपीराइट ना आ जाए। नेट तो नहीं चला गया कहीं? चलो मैं करता हूँ, बाद में चलाता हूँ। साइन आउट हो चुका है। मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक इस चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए। लेकिन इस वीडियो शेयर जरूर करना, चाहे सब्सक्राइब करो ना करो, लेकिन ये पहुंचनी चाहिए सभी यूज़र के पास जो मार्क्यू यूज़ कर रहे हैं। हाँ, तो अपने दोस्तों को शेयर करते रहना कि मुझे प्रॉब्लम फेस हुई, आपको हुई कि नहीं हुई। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, और पसंद आए तो लाइक भी करना। ओके बाय।